ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने दुनिया के हर एक रंग को देख लिया। मैंने अपने परायों के बदलते हुए चेहरों को देख लिया। मुश्किलात के तूफान खड़े हैं। मेरे खिलाफ कोई भी साजिश हो, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं, क्योंकि मैंने हमेशा जिंदगी तेरे सहारे पे गुजारी है। परवरदिगार, मुझे यकीन है कि तू मेरा हाथ थामेगा, तो मुझे मंजिल मकसूद तक पहुंचाएगा। मैं तेरी रहमत का तलबगार हूँ।